स्ट्रेचिंग कर ली भाई। वर्कआउट से पहले स्ट्रेचिंग करना भाई बहुत ज़रूरी है। तो आप कदे भी भाई वर्कआउट करो तो उससे पहले भाई थोड़ी स्ट्रेचिंग ज़रूर करियो, ना तो भाई इंजरी होने का चांस रहे। ये करेंगे भाई रनिंग अपनी, लगा जर भी आज आए नहीं। ठीक है भाई।